आज हमारे पास एक जिक्सर आई है, आप भी ये देख सकते हो। जब गाड़ी में ऑयल नहीं होता तो क्या दिक्कत आती है। इस गाड़ी में बिल्कुल भी ऑयल नहीं था, तो क्या हुआ, इसमें पूरा पिस्टन टूट गया। इसके पूरे पिस्टन टूटने के बाद भी इसकी जो रोड होती है पिस्टन की, वो इसमें फंसी रह गई। और जो उसके हेड के वाल होते हैं वो सारे पूरे बेंड हो गए हैं। इसमें पूरा बेंड हो गया सारा, इसका सारा इंजन का काम होगा अब। इसमें ये आप देख सकते हो, इसका जो ब्लॉक होता है सिलेंडर ब्लॉक में पूरे निशान आ गए हैं। तो जिसके कारण इसका ये ब्लॉक भी चेंज होगा, यानी इसका क्रैंक और ये पिस्टन का ब्लॉक पूरा चेंज होगा। इसमें पूरे में निशान आ गए हैं। इसके बाद हम पूरा आपको दिखाते हैं पूरी गाड़ी में। ये पूरी जिक्सर गाड़ी आपकी खुली हुई है आपके सामने। इसकी जो मैग्नेट होती है, पूरा मैग्नेट आप भी देख सकते हो पूरा पीला पड़ रहा है, यानी इसमें बिल्कुल भी ऑयल नहीं था। इसमें एक बूंद ऑयल नहीं निकला, जिसके कारण अब क्या होगा, पूरा इंजन का काम होगा। इसमें उसका कस्टमर का बहुत मोटा खर्चा आएगा।